नमस्कार। अभिज्ञान शकुंतला नाटक में प्रतीक योजना। आज हम इस वीडियो में शकुंतला के लिए प्रयुक्त विविध पक्षियों के प्रतीक को लेकर चर्चा प्रस्तुत कर रहे हैं। इससे अगले वाले दो वीडियोज में हमने शकुंतला के लिए प्रयुक्त हिरन एवं कमल पुष्प के प्रतीकों को लेकर चर्चा रखी थी। आज उसी चर्चा का दौर हम आगे बढ़ा रहे हैं। अभिज्ञान शकुंतला नाटक की प्रतीक योजना को समग्रतया समझने के लिए यह जानना बहुत जरूरी है कि इस नाटक का लक्ष्य क्या है, इसकी केंद्रीभूत समस्या क्या है एवं कवि ने इसमें कौन से कौतुक का आधान किया है। जैसे कि प्रथमांक में कहा गया है कि दुष्यंत को चक्रवर्ती पुत्र की प्राप्ति होने वाली है। इस अंतिम लक्ष्य के साथ शकुंतला के लिए प्रयुक्त हिरन के प्रतीक का संबंध जोड़ा गया है, जिसकी चर्चा हमने पहले वाले 9A वीडियो में प्रस्तुत की है। उसी तरह से नटगीत में आए क्षणचुंबितानि शब्दों का व्यंग्यार्थ ऐसा है कि इसमें अभिज्ञान की समस्या रखी गई है। अमरवृत्ति वाले पुरुषों के द्वारा परित्यक्त स्त्रियों का जीवन तो करुणामय हो ही जाता है, लेकिन उससे पैदा होने वाली संतति की पैतृक पहचान की समस्या खड़ी हो जाती है। इस संदर्भ में शकुंतला के लिए कमल पुष्प का प्रतीक रखा गया है तथा आनुषंगिकतया दुष्यंत के लिए भ्रमर का प्रतीक भी प्रयुक्त किया गया है। कौतुक तत्व के संदर्भ में देखा जाए तो शकुंतला के दुर्दैव का शमन करने के लिए पिता कण्व सोमतीर्थ की यात्रा पर गए हैं। अतः दुर्दैव एवं तीर्थ यात्रा के फल के साथ विविध पक्षियों के जो प्रतीक जोड़े गए हैं वह जानना बहुत जरूरी है, जिसकी हम आज चर्चा करने जा रहे हैं। शकुंतला के लिए प्रयुक्त विविध पक्षियों के प्रतीकों का परामर्श करने से पहले शकुंतला की उत्पत्ति एवं उसके नामकरण का इतिहास जानना बहुत जरूरी है। महाभारत के आदि पर्वांतर्गत संभव पर्व में शकुंतला कथा इस तरह आती है। स मुनिर्जनयामास मेनकायां शकुंतलां जातमुत्सृज्य तं गर्भं मेनका मालिनीम् अनु कृतकार्या ततस्तूर्णम् अगच्छत् शक्रसंसदं पर्यरक्षन्त तां शकुन्ता मेनकात्मजाम् उपस्पृष्टुं गतश्चाहम् अपश्यं शयितामिमां निर्जने विपिने रम्ये शकुन्तैः परिवारिताम् शरीरकृत् प्राणदाता यस्य चान्नानि भुञ्जते क्रमेणेते त्रयोप्युक्ताः पितरो धर्मशासने निर्जने तु वने यस्मात् शकुन्तैः परिवारिता शकुन्तलेति नामस्याः कृतं चापि ततो मया। कण्व मुनि शकुंतला की उत्पत्ति एवं शकुंतला नाम का रहस्य खोलते हुए कह रहे हैं कि ऋषि विश्वामित्र का तपोभंग करने के लिए इंद्र ने अप्सरा मेनका को भेजी थी। दोनों का संयोग होने से जो बालकी पैदा हुई उसको मेनका ने मालिनी नदी के तट पर छोड़ दी, उसका त्याग कर दिया और वह तुरंत ही शक्र संसदम यानी इंद्र सभा में वापस लौट जाती है। अब मेनका से पैदा हुई इस बालकी की रक्षा कौन करता है? तो कण्व मुनि के आश्रम के आसपास के उपवन में जो शकुंत थे, तरह तरह के पक्षी थे, उन पक्षियों ने उस बालकी का रक्षण किया। और जब स्नान इत्यादि करके मालिनी नदी से कण्व मुनि वापस लौटे तो उन्होंने देखा कि इस निर्जन वन में शकुंतों के द्वारा परिवारित परिरक्षित एक बालकी रो रही है।
कण्व मुनि यह भी बताते हैं कि धर्मशास्त्र के अनुसार 3 व्यक्ति पिता की संज्ञा को प्राप्त करते हैं, जो शरीर देने वाला होता है, जो जनक है, और जो प्राणदाता। यानी कभी जीवन में कोई प्राण पर संकट आ जाता है और कोई व्यक्ति हमारी रक्षा करता है, जीवित दान देता है, तो वह भी हमारा पिता बनता है। एवं जो अन्न दान देकर अन्न से हमारे शरीर का पोषण करता है, वह तीसरे प्रकार का पिता बनता है। तो कण्व मुनि इस बालिका के पिता बनते हैं और वो देख रहे हैं कि इस निर्जन वन में शकुंते ही या परिवारिता, शकुंतों के द्वारा, पक्षियों के द्वारा जो परिरक्षित है, उस बालिकी का नाम और कुछ नहीं हो सकता, वह शकुंतला ही हो सकता है। शकुंते ही लाता परिरक्षिता इति शकुंतला। तो शकुंतों से परिरक्षित हुई शकुंतला की जीवनी भी अब कवि ने सोचा है, कालिदास ने सोचा है कि मैं पक्षियों के प्रतीक के द्वारा ही प्रस्तुत करूंगा। कालिदास ने शकुंतला के लिए इस नाटक में जो तरह तरह के पक्षियों के प्रतीक रखे हैं, उसका रहस्य समझना बहुत जरूरी है। मृगिया विहारी राजा दुष्यंत मृग के पीछे दौड़ता हुआ, भागता हुआ कदाचित कण्व मुनि के प्रांगण तक पहुंच जाता है, लेकिन वहां पर दुष्यंत शकुंतला को देखे, उनसे बात करे, उससे भी पहले नहंतव्यो नहंतव्यः आश्रम मृगोयम कहने वाला वैखानसी दुष्यंत को यह बताता है कि इदानीमेव दुहितरम शकुंतलाम अतिथि सत्काराय नियुज्य दैवमस्याः प्रतिकूलम शमयितुम सोमतीर्थं गतः। राजा ने मृग को मारने का विचार तो छोड़ दिया, लेकिन वैखानस ने कहा कि यदि आपको अनुकूल है तो आप हमारा अतिथि सत्कार ग्रहण करके जाइए। लेकिन दुष्यंत ने पूछा, अपि सन्निहितो अत्र कुलपति, क्या आश्रम में कुलपति है? तो उसके जवाब में वैखानस ने यह वाक्य कहा है कि नहीं नहीं, वो तो आज ही शकुंतला को अतिथि सत्कार का कार्य सौंप कर उसके प्रतिकूल देव का शमन करने के लिए सोमतीर्थ की ओर चल पड़े हैं। इसको सुनकर प्रेक्षकों के मन में विविध कौतुक पैदा होते हैं, जैसे कि शकुंतला के भावी में कौन सा दुर्दैव आने वाला है, एवं पिता की तीर्थ यात्रा का आगे चलकर क्या सुफल प्राप्त होता है। कालिदास ने तो इस विषय में कुछ भी प्रकटतया नहीं कहा है, किंतु इनके उत्तर प्राप्त करने के लिए हमें महाकवि के द्वारा प्रयुक्त प्रतीकात्मक भाषा को समझना होगा। पंडित वर्य श्री रेवा प्रसाद द्विवेदी जी के मतानुसार इस नाटक में जो मृग का निर्देश आता है, वह महर्षि कण्व की ओर संकेत कर रहा है, तथा सोमतीर्थ शब्द से सोमवंशीय राजा दुष्यंत का सरलता से ग्रहण हो सकता है। दुष्यंत सोमवंशीय राजा है, उसमें दो मत नहीं है, लेकिन कण्व के लिए मृग का प्रतीक है, क्योंकि मृग ही दुष्यंत को आश्रम में खींचकर ले आता है। यह कहना एक मनभावन कल्पना जनित बात है, अतः चिंत्य भी है। प्राथमिक दृष्टि से देखा जाए तो शकुंतला को दुर्वासा का शाप मिलना वह दुर्दैव था, एवं अंगूठी का मत्स्योदर में पहुंचना वह तीर्थ यात्रा का फल था। चतुर्थांक के आरंभ में दुर्वासा का शाप प्रसंग आता है, जो शकुंतला का दुर्दैव था, एवं शची तीर्थ में वंदन करते समय अंगूठी का गिर जाना वह भी दुर्दैव का परिणाम था। किंतु पुत्रीवत्सल पिताजी ने जो तीर्थ यात्रा की है, उसी के फल का मूर्तिमंत प्रतीक मत्स्य है, जिसने उचित समय पर वहां आकर अंगूठी को धरातल में जाने नहीं दिया
और उसको वह निगल जाता है। यदि अंगूठी मत्स्य के उदर में नहीं पहुंचती तो शकुंतला का भावी हमेशा हमेशा के लिए अंधेरे में चला जा सकता था। अतः दुर्वासा का शाप शकुंतला की प्रतिकूल देव का प्रतीक बनता है और मत्स्य का ठीक समय पर वहां आना यह तीर्थ यात्रा का प्रतीकात्मक फल बनता है। शकुंतला के दुर्दैव का एक दूसरा पहलू भी है, जैसे कि शकुंतला को द्विजत्व की प्राप्ति होती है। मैथिल पाठ के टीकाकार शंकर लिखते हैं कि शकुंतलेति नाम यौगिकमेव तथा आह आदि पर्वणि निर्जने भुवने यस्मात् शकुन्तैः परिवारिता शकुंतलेति नामास्याः कृतंचापि ततो मयेति। पक्षी यदि द्विज कहे जाते हैं तो शकुंतला को दुर्दैव से द्विजत्व प्राप्त होता है, क्योंकि वह विश्वामित्र और मेनका की पुत्री होते हुए भी उसको सही पैतृक पहचान नहीं मिली थी। पहले तो वह शकुंतला कण्व दुहिता के रूप में पालक पिता के नाम से ही पहचानी जाती है, यानी राजर्षि कन्या होते हुए भी मुनिसुता कही जाती है। मारीचाश्रम में पहुंचे दुष्यंत ने भरत को मुनिकुमार के रूप में पहले पहचाना, बाद में उसको दौशंती के रूप में पहचानता है। शकुंतला के दुर्दैव एवं पिता कण्व की सोम तीर्थ यात्रा का फल, इसका एक पहलू हमने देखा, लेकिन इसी बात को प्रकट करने के लिए महाकवि कालिदास ने शकुंतला के लिए जिन त्रिविध पक्षियों का प्रतीक रखा है उसको भी देखना बहुत जरूरी है। सबसे पहले शकुंतला के लिए चक्रवाक पक्षी का एक प्रतीक जो नियोजित हुआ है वह देखते हैं। तृतीयांक के अंतभाग में नेपथ्य उक्ति से कहा जाता है कि चक्रवाक वधुके आमंत्रयस्व सहचरम उपस्थिता रजनी। यहां शकुंतला को दुष्यंत से विदाई लेने की सूचना दी जाती है। तत्पश्चात चतुर्थांक में शकुंतला की विदाई निरूपित होती है। वहां पद्मिनी पत्रांतरिताम व्याहृतो नानु व्याहरति प्रियाम मुखोदूढ़ मृणालस्त्वयि दृष्टिम ददाति चक्रवाकः। यानी ससुराल की ओर कदम आगे उठाती हुई शकुंतला रास्ते में ऐसा देखती हैं कि एक पद्मिनी के पत्र के पीछे अदृष्ट हुआ जो चक्रवाक है उसको उसकी चक्रवाकी बुलाती है, पुकारती है, लेकिन वह चक्रवाक उस अपनी प्रिया को उत्तर नहीं देता है। वो अपने मुख में एक मृणाल दंड को उठाकर शकुंतला की ओर देख रहा है, विषादग्रस्त हो गया है। एक क्षण के लिए भी अपने प्रियतम को अनुत्तरित देखकर वो चक्रवाकी छटपटा रही है। इस दृश्य को देखकर शकुंतला कहती है कि नलिनी पत्रांतरितमपि सहचरम अपश्यन्ति आतुरा चक्रवाकी आरौति दुष्करमहं करोमि। केवल एक नलिनी पत्र के पीछे ही खड़े हुए अपने सहचर को नहीं देख पाती आतुर ऐसी चक्रवाकी जब रो रही है तो उससे देखकर मुझे लगता है कि मैं कुछ मुश्किल काम करने जा रही हूं। संभव है कि ससुराल में जाने के बाद मेरा पति भी मुझे उत्तर नहीं देगा। एक सूक्ष्म दृष्टि से देखा जाए तो शकुंतला को इन निसर्ग के प्रतीकों ने उनके भविष्य के बारे में कुछ सूचना दे दी है। इस प्रतीक से शकुंतला के जीवन में आ रहे अलगाव या वियोग की व्यंजना हो रही है।
शकुंतला के लिए प्रयुक्त त्रिविध पक्षियों में से अब एक परभृतिका का संदर्भ भी द्रष्टव्य है। दुर्दैव रूप दुर्वासा के शाप से शकुंतला को उसका पति ही परभृतिका कहता है। पंचमांक में शकुंतला प्रत्याख्यान प्रसंग में दुष्यंत की उक्ति है, स्त्रीणाम अशिक्षित पटुत्वम अमानुषीषु संदृश्यते किम उतया प्रतिबोधवत्यः प्रागंतरिक्ष गमनात् स्वम अपत्यजातम अन्यैर्द्विजैः परभृताः खलु पोषयन्ति। जो अमानुषी पक्षिणी होती है उसमें भी अशिक्षित पटुत्व यदि दिखाई जाता है तो जो पढ़ी लिखी यह महिला है उसके बारे में तो कहना ही क्या। जैसे आकाश में उड़ जाने से पहले कोकिला अपने बच्चों को, अपने अंडे को किसी दूसरे के घोंसले में रखाती है और उसके द्वारा उसका संवर्धन करवाती है। शकुंतला दुष्यंत का ही बीज लेकर उसके घर आई थी, फिर भी उसको परभृतिका कहते हुए दुष्यंत ने ठुकरा दी। तो यही था शकुंतला का दुर्भाग्य कि उसका पति ही उसको परभृतिका का टोना मार देता है। यहां शकुंतला के प्रतिकूल दैव का प्रतीक परभृता पक्षी बन रहा है। शकुंतला के दुर्दैव का शमन करने के लिए पिता कण्व ने जो सोमतीर्थ की यात्रा की है उसका क्या सुफल आया, वह भी पक्षी के प्रतीक के माध्यम से महाकवि कालिदास हमको कह रहे हैं। इस तीर्थ यात्रा का सुफल दिखाने के लिए कवि ने एक हंस मिथुन का प्रतीक इस नाटक में जोड़ा है। षष्ठांक में राजा दुष्यंत जब अंगूठी मिल जाने के बाद शकुंतला की स्मृति पुनर्सजीवन हो जाने के बाद एक चित्र बनाना चाहता है जिसमें वह कहता है कि कार्यासैकतलीन हंस मिथुना स्रोतो वहा मालिनी। अब देखिए, 3 सहेलियां जिस चित्र में आकारित की है उसके आसपास में वह स्रोतो वहा मालिनी, जल भरी मालिनी नदी को चित्रित करना चाहता है और उस नदी की बालुका में एक हंस मिथुन बैठा हो ऐसा चित्र खींचना चाहता है। हम जानते हैं कि भारतीय संस्कृति में हंस और हंसी वो जीवात्मा और परमात्मा का प्रतीक माना गया है। कवि ने आरंभ किया है चक्रवाक पक्षी से और दुर्भाग्य को दिखाते हुए परभृतिका पक्षी का भी विनियोग किया, लेकिन उसको पराकाष्ठा तक ले जाते हुए महाकवि कालिदास ने हंस मिथुन का भी यहां विनियोग किया है। शकुंतला के लिए त्रिविध पक्षियों का विनियोग करने के बाद महाकवि कालिदास ने शकुंतला के पुत्र सर्वदमन के लिए भी मयूर पक्षी का प्रतीक रखा है। हंस मिथुन को नायक एवं नायिका का प्रतीक बनाने के बाद सप्तमांक में पुत्र सर्वदमन भी मृत्तिका मयूर से खेलता है, ऐसा एक दृश्य प्रस्तुत किया है। सुव्रते न शक्य एषो वाचा मात्रेण विरमयितुं गच्छत्वं मदीय उटजे मार्कंडेयस्य ऋषिकुमारस्य वर्णचित्रितो मृत्तिका मयूरस्तिष्ठति तम अस्मै उपहर। अरे सुव्रता, यह बाल ऐसे कहने मात्र से रुकने वाला नहीं है, अतः तुम जाओ और मेरी झोंपड़ी से मार्कंडेय ऋषि ने जिसको वर्ण से चित्रित किया है ऐसा एक मृत्तिका मयूर है, वह लाकर उसको दीजिए। सुव्रता ले आती हैं और कहती हैं कि सर्वदमन शकुंतलावण्यम प्रेक्षस्व। बहुत प्रसिद्ध प्रसंग है, लेकिन निष्कर्ष तो जो कहना है वह यही है कि विविध पक्षियों से शकुंतला की जीवनी का निरूपण करते करते महाकवि ने उसको राष्ट्रीय पक्षी मयूर की परम
चरम सीमा तक भी पहुंचाया है। नाटक में प्रयुक्त त्रिविध प्रतीकों का संबंध अब हमें देखना है। न हंतव्यो न हंतव्यः अश्रम मृगोयम से शुरू करके वैखानस के ये शब्द सुनाई पड़ते हैं। सर्वथा चक्रवर्तिनम पुत्रम अवाप्नुहि। इस नाटक में पुत्र प्राप्ति प्रधान लक्ष्य है, तो उसके सामने दुष्यंत को जो शिकारी के रूप में प्रस्तुत किया है, तो शिकारी के सामने मृग का होना भी आवश्यक है। अतः हिरण को, मृग को शकुंतला का प्रतीक बनाया गया है। शीर्षक में जो अभिज्ञान शब्द रखा है एवं प्रस्तावना में जो नटिगीत प्रस्तुत होता है, उसमें जिस भ्रमरवृत्ति की बात है, तो उस भ्रमरवृत्ति से पैदा होने वाली संतति की पैतृक पहचान की समस्या भी व्यंजित हो रही है। इस संदर्भ में महाकवि ने दुष्यंत की भ्रमर यात्रा को भी प्रस्तुत की है, लेकिन भ्रमर का संबंध पुष्प के साथ होना ही चाहिए। तो शीरीष, आम्रमंजरी और अंततो गत्वा वह भ्रमर कमलोदर बंधन में बंधित होता है। यहाँ तक कि पुष्पों के माध्यम से जो पूरी भ्रमर यात्रा प्रवर्तित की गई है और अंत में जाकर कमल में परिणत की है, वह भी ध्यानास्पद है। तीसरा बिंदु, पुत्री शकुंतला का दुरित शमनार्थ पिताजी ने जिस सोम तीर्थ की यात्रा की है, उसका क्या फल आया, वह भी हमारे कौतुक का विषय है। शकुंतला का दुरित क्या था और यात्रा का फल क्या आया। तो पुत्री यदि शकुंतला है, तो उसके भाग्य का निरूपण भी विविध पक्षियों के माध्यम से ही होना चाहिए। इसीलिए महाकवि ने चक्रवाक, परभ्रूतिका, हंस और अंत में जाकर मृत्तिका मयूर तक की हमें यात्रा करवाई है। इस तरह से पक्षियों का प्रतीक भी हमारे लिए अतीव ध्यानास्पद बन रहे हैं। इस नाटक में प्रयुक्त पशु, पक्षी, पुष्पादि जैसे नैसर्गिक प्रतीकों का उपादान एवं महिमा, कालिदास की सर्जक चेतना में ये सारे नैसर्गिक प्रतीक का विनियोग करने का विचार कहाँ से आया होगा? उसका उत्तर महाभारत से ही प्राप्त होता है। पुष्पितैः पादपैः किरणम् अतीव सुखशाद्वलं विपुलं मधुरारावैर्नादितं विहगैस्तथा प्रवृद्धविटपैर्वृक्षैः सुखच्छायैः समावृतं षट्पदा घूर्णितलतं लक्ष्म्या परमया युतम् न पुष्पः पादपः कश्चिन्ना फलो नापि कण्टकी षट्पदैर्वाप्यनाकीर्णस्तस्मिन् वै कानने भवत् विहगैर्नादितं पुष्पैरलङ्कृतम् अतीव च सर्वर्तुर्कुसुमैर्वृक्षैरतीव सुखशाद्वलम् मनोरमं महेश्वासु विवेश वनमुत्तमम्। लगता है कि अभिज्ञान शकुंतला नाटक की सार्वभौमता एवं कालजयिता का रहस्य इस तरह की नैसर्गिक जीव सृष्टि का विनियोग करने में छिपा है। नमस्कार। विश्व समस्त के नाट्य साहित्य में अनिवार्यतया पंक्तेय बना हमारा यह संस्कृत नाटक प्रत्येक युग में, प्रत्येक भूगोल में, प्रत्येक पाठक एवं दर्शक के लिए क्यों सदैव आस्वाद्य बना है, इस प्रश्न का उत्तर प्राप्त करने में प्रस्तुत प्रतीक योजना का विश्लेषण उपकारक सिद्ध होगा, ऐसा विश्वास है। नमस्कार, धन्यवाद। यहाँ प्रवृत्ति का पक्षी शकुंतला के प्रतिकूल देव का प्रतीक बनता है। अब कार्यासैकतलीन हंस मिथुना में एक हंस की जोड़ी भी है। पिता कर्ण की सोमतीर्थ यात्रा का यह फल है। भारतीय संस्कृति में हंस और हंसी जीवात्मा और परमात्मा का प्रतीक माना गया है। तो चक्रवात पक्षी, परभ्रूतिका और अंत में जाकर हंस पक्षी भी जोड़ते हैं कवि। ये भी ध्यानास्पद चीज है। यहाँ पर हंस हंसी के रूप में दुष्यंत शकुंतला को कहा जा रहा है प्रतीकात्मक रूप से।